मौसम बदलने के कारण, यानी कि गर्मियों से सर्दियों में आने के कारण बहुत से लोगों को प्रोलॉन्ग फीवर, टाइफाइड, थिक म्यूकस, लंग्स भरे रहते हैं, सिर बहुत भारी रहता है, प्लेटलेट्स बहुत डाउन होते हैं। इस वीडियो के माध्यम से बहुत सुंदर और सरल आयुर्वेदिक उपचार बताने जा रहा हूं। 20 ml लीजिए गिलोय का रस, 20 ml लीजिए वीट ग्रास का रस, 20 ml लीजिए आंवले का रस और 20 ml लीजिए पपीते के पत्ते का रस। इन चारों को मिक्स कीजिए, 80 ml गुनगुने पानी के साथ मिक्स कर लीजिए। दिन में 2 बार खाना खाने से पहले लीजिए। इसको रोजाना 1 महीने भर के लिए लीजिए। आपकी प्रॉब्लम जड़ से ठीक हो जाएगी। थैंक यू एंड टेक केयर।